देखो दोस्तों, ये अपना JS 210 का हाइड्रोलिक पंप है। इसका मॉडल नंबर ये रहा, आप लोग देख सकते हो। और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है, इसका एक हाइड्रोलिक मेन कपलिंग टूटा हुआ है। और यहाँ का एक अपना यहाँ का एक अपना एक सील कटा हुआ है। ये यहाँ का एक अपना एक सील कटा हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ से हाइड्रोलिक ऑयल लीकेज होता है। अब हम लोग इस सील को नया मंगाएंगे और इसमें फिट कर देंगे। इसके बाद यहाँ से लीकेज बंद हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो, ये रहा। बाकी आपको कल दिखाएंगे।